मुन्ना हर सुबह साइकिल पर सब्जियों का ठेला लेकर गलियों में आवाज लगाता, टमाटर ले लो, आलू प्याज सब ताजा है। बच्चे हंसकर कहते, बंदर सब्जी बेच रहा है, मजाक उड़ाते। लेकिन मुन्ना चुप रहता, क्योंकि उसके ठेले के नीचे एक फोटो होती थी उसकी माँ की, जो बीमार थी, और मुन्ना हर सब्जी बेचकर उसके इलाज के पैसे जोड़ता। एक दिन एक अमीर आदमी ने उसकी सब्जियां गिरा दी। बोला, बंदर सब्जी बेच रहा है, क्या मजाक है? मुन्ना ने कुछ नहीं कहा, बस सारी सब्जियां वापस ठेले में उठाई और एक टमाटर उस आदमी के पैर के पास रख दिया और बोला, ये मुफ्त है आपको इंसान बनाने के लिए। लोग खामोश हो गए। उस दिन मुन्ना ने कोई सब्जी नहीं बेची, लेकिन सबके दिल जीत लिए। वो बंदर अब सिर्फ बंदर नहीं था, वो था सब्जी वाला मुन्ना, माँ के लिए लड़ता एक असली हीरो। और अफसोस की बात यह है कि तुमने मुन्ना और उसकी माँ के लिए लाइक तक नहीं किया।